ये है आसमान से गिरता हुआ मौत जो दूसरी चिड़िया का भेजे को अलग कर देता है। असल में ये है पेरेग्रिन फैल्कन की अटैक जो दुनिया का सबसे खतरनाक चिड़िया है। ये चिड़िया को देखने के बाद आपको लगेगा ये बहुत ही मासूम और शरीफ है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ ये चिड़िया दुनिया का सबसे फास्टेस्ट एनिमल है। ये चिड़िया घंटे में 390 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकता है और ये चिड़िया के उड़ने की तरीके को देखने के बाद अमेरिकन जेट विमान की डिजाइन किया गया है। यकीन नहीं हो रहा है तो आप ये पिक्चर देख लो जहाँ पर पेरेग्रिन फैल्कन और अमेरिकन जेट विमान की शेप बराबर सेम टू सेम है।